हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आरवी। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं ऑनर के 4 शानदार मोबाइल्स। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं ऑनर का, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। मैं आपको बताऊंगा इनके अंदर क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयां हैं और आपके लिए सबसे बढ़िया कौन सा रहेगा। इन चारों के बॉक्स आप देख सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं स्पेसिफिकेशंस आपको क्या क्या मिल जाती हैं। ऑनर का 7A आपको मिल जाता है 8,000 में और 7C मिल जाता है 9,000 के आसपास। 9N भी आपको 9,000 के आसपास मिल जाता है और ऑनर का भी जो हाल ही में लॉन्च हुआ है ऑनर 10 लाइट आपको मिल जाता है 14,000 के आसपास। डिस्प्ले आप देख सकते हैं, चारों ही मोबाइल्स के अंदर आपको काफी अच्छे साइज के अंदर मिल जाती है। 5 इंच से ज्यादा ही साइज आपको मिल जाता है डिस्प्ले का इन चारों मोबाइल्स के अंदर। लेकिन ऑनर 10 लाइट में आपको 6 इंच से थोड़ी ज्यादा डिस्प्ले बड़ी मिल जाती है। बात करें डिस्प्ले के मामले में तो चारों मोबाइल्स आपको काफी अच्छे डिस्प्ले साइज में मिल जाते हैं, लेकिन एजेस और बेजल्स आपको कम मिलते हैं ऑनर 10 लाइट में और ऑनर 9N के अंदर। नॉच भी आपको मिल जाती है इन दोनों मोबाइल्स के अंदर। बाकी इन चारों मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है बैक साइड पे डुअल कैमरा 13+2 मेगापिक्सल का ही, तो सेम कैमरा आपको मिल जाता है चारों मोबाइल के अंदर। ऑनर 10 लाइट के अंदर आपको मिलती है 4 GB की रैम, 64 GB की इंटरनल स्टोरेज, क्योंकि उसका प्राइस है 14,000। बाकी उसको छोड़ के तीनों मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है 3 GB की रैम और 32 GB की इंटरनल स्टोरेज। इन तीनों मोबाइल्स का डिजाइन भी काफी बढ़िया आपको मिल जाता है। लेकिन अगर आपको पसंद है ग्लॉसी लुक, तो आपको ऑनर 9N के अंदर आपको कुछ इस तरीके का डिजाइन मिल जाता है, बिल्कुल शीशे की तरीके से बैक पैनल मिल जाता है इस मोबाइल का आपको। तो डिजाइन के मामले में ये मोबाइल सबसे ज्यादा बढ़िया लग रहा है। अगर आपको डिजाइन पसंद है मोबाइल का, तो ये मोबाइल आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। इसके अलावा आपको ऑनर 10 लाइट के अंदर भी कुछ इसी तरीके से डिजाइन मिल जाता है ग्लॉसी लुक के अंदर। इन तीनों मोबाइल्स में आपको मिल जाती है 3000 mAh की बैटरी। बाकी ऑनर 10 लाइट में आपको मिलती है 3400 mAh की बैटरी। तो प्राइस ज्यादा होने की वजह से आपको ऑनर 10 लाइट में ज्यादा बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं। चारों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिल जाता है फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक का ऑप्शन। लेकिन ऑनर 9N में और ऑनर 10 लाइट के अंदर आप 2 सिम कार्ड, 1 मेमोरी कार्ड, 3 चीजें एक साथ नहीं लगा सकते। एक सिम कार्ड, 1 मेमोरी कार्ड लगाइएगा या फिर 2 सिम कार्ड एक साथ। बाकी ऑनर 7A में और 7C में दोनों में आप 2 सिम कार्ड, 1 मेमोरी कार्ड, 3 चीज एक साथ लगा सकते हैं। इस मोबाइल में आपको ऑनर 10 लाइट में सिंगल कैमरा मिलता है फ्रंट में 24 मेगापिक्सल का, जिसकी फ्रंट कैमरे की परफॉर्मेंस काफी बढ़िया है। 9N के अंदर आपको मिल जाता है 16 मेगापिक्सल का कैमरा, उसकी परफॉर्मेंस भी काफी बढ़िया है। लेकिन 7A और 7C में आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। लेकिन आपको उन दोनों मोबाइल्स में फ्लैश भी मिल जाती है फ्रंट में भी, तो आपको दोनों तरफ फ्लैश मिल जाती है 7A के अंदर, 7C के अंदर। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो 7A में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 430 प्रोसेसर, स्नैपड्रैगन 450 प्रोसेसर मिलता है आपको 7C के अंदर। ऑनर 9N के अंदर आपको मिलता है किरीन 659 प्रोसेसर और किरीन 710 प्रोसेसर आपको मिलता है ऑनर 10 लाइट के अंदर। तो आपको प्राइस के हिसाब से प्रोसेसर इन चारों मोबाइल्स के अंदर जैसा जैसा रेट बढ़ता रहता है आपको बढ़िया प्रोसेसर मिल जाता है। सबसे बढ़िया प्रोसेसर आपको मिलता है ऑनर 10 लाइट के अंदर और सबसे डाउन प्रोसेसर आपको मिलता है ऑनर 7A के अंदर। बाकी आप देख सकते हैं चारों ही मोबाइल्स के डिजाइन आपको काफी बढ़िया मिल जाते हैं। फ्रंट कैमरे भी इसके अंदर आपको 7A और 7C में जो 8 मेगापिक्सल के मिलते हैं फ्लैश के साथ, तो कम लाइट के अंदर आपको उनकी परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाती है। बाकी 9N और ऑनर 10 लाइट में आपको फ्लैश नहीं मिलती, लेकिन इसके अंदर आपको कैमरा और ज्यादा बढ़िया मिल जाते हैं 7A और 7C के कंपैरिजन में। इसके अलावा बैटरी की परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो ऑनर 10 लाइट को छोड़ के बाकी तीनों मोबाइल्स में तो 3000 mAh की बैटरी आपको मिलती है, तो एक दिन का बैटरी बैकअप ही मिल जाता है आपको इन तीनों मोबाइल्स में। बाकी ऑनर 10 लाइट के अंदर आपको थोड़ा बढ़िया बैटरी बैकअप मिल जाता है इन तीनों मोबाइल्स के कंपैरिजन में। तो ये तो थी बात इनकी स्पेसिफिकेशंस की। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज, इन चारों मोबाइल्स में आपको कौन सा खरीदना चाहिए। देखिए बैटरी के अंदर भी इनके अंदर ज्यादा खास फर्क नहीं है। चारों मोबाइल्स के अंदर सिर्फ 3400 mAh की आपको बैटरी ज्यादा मिलती है आपको ऑनर 10 लाइट में। इसके अलावा ज्यादा खास फर्क देखने को नहीं मिलता है। बैक कैमरा भी चारों मोबाइल्स के अंदर आपको सेम मिल जाता है। तो अगर आपकी डबल कैमरे की जरूरत है तो चारों मोबाइल्स में आपको डुअल कैमरा मिल जाता है, आप कोई सा भी खरीद सकते हैं। इसके अलावा डिस्प्ले के अंदर अगर एजेस और बेजल्स आपके लिए बहुत ज्यादा मैटर करते हैं तो आप ऑनर 9N या फिर 10 लाइट के अंदर से कोई सा एक खरीद सकते हैं। ऑनर 10 लाइट का बजट जो है ज्यादा है, 14,000 का है। बाकी तो तीनों मोबाइल्स के अंदर आपको 3 GB की रैम, 32 GB की इंटरनल स्टोरेज भी मिल जाती है। तो हर एक चीज को देखते हुए मुझे इन चारों मोबाइल्स में प्राइस के हिसाब से सबसे ज्यादा जो बढ़िया लगा वो ऑनर 9N लगा, क्योंकि इसके अंदर आपको सबसे बड़ी बात तो डिस्प्ले के अंदर नॉच भी मिल जाती है। प्राइस भी इसका कम है, सिर्फ 1000 रुपए महंगा है ये ऑनर 7A से और 7C का रेट इसी के आसपास है। बाकी ऑनर 10 लाइट तो ज्यादा महंगा हो गया, 5000 के आसपास का आपको फर्क मिल जाता है, तो उस वजह से आपको ज्यादा बढ़िया फीचर्स उसी मोबाइल में मिल जाते हैं।
लेकिन प्राइस के हिसाब से देखा जाए डिज़ाइन भी इसके अंदर सबसे बढ़िया है, नॉच भी आपको डिस्प्ले में मिल जाती है, बैटरी भी बाकी मोबाइल्स के बराबर ही आपको मिल जाती है, बैक कैमरा भी बिल्कुल सेम मिल जाता है, फ्रंट कैमरा भी आपको बढ़िया मिल जाता है। तो सारी चीज़ों को देखते हुए ऑनर 9N ही मुझे ज़्यादा पसंद आया। अब आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर आपको कौन सा पसंद आया। ये चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर ही बताइएगा आपको इन चारों मोबाइल्स में कौन सा मोबाइल पसंद आया। वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करके जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिएगा इस वीडियो को ज़रूर व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।